है बटर चिकन। बटर चिकन आता हूँ, जल्दी आ जा। अरे कहाँ जा रहा है? रोहन के पास नोट्स लेने। जल्दी आ जाना। 10 मिनट में। आंटी मजा आ गया। और ले पुत्र तू। ले। आ गया, लंच तैयार है। लंच? देख शाही पनीर ट्राई किया है। शाही पनीर? टेस्ट कर। ये पनीर तो बटर चिकन जितना मस्त है।